बच्चों, आज हम सीखेंगे कंस्ट्रक्शन व्हीकल के नाम, मतलब निर्माण वाहन के नाम। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जो आता है वो होता है बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर ही कहा जाता है। बुलडोजर को भारी मलबा उठाने के लिए और जमीन समतल करने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है एस्कावेटर। एस्कावेटर को हिंदी में खुदाई यंत्र कहा जाता है। एस्कावेटर का उपयोग खुदाई करने के लिए और भारी वस्तुओं को निकालने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन ही कहा जाता है। क्रेन का उपयोग ऊंची और भारी वस्तुओं को ऊपर तक पहुंचाना या फिर स्थानांतरण करने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है सीमेंट मिक्सचर। हिंदी में इसको सीमेंट मिक्सचर ही कहा जाता है। सीमेंट मिक्सचर को कंक्रीट मिलाने के लिए और निर्माण कार्य में डिफरेंट सामग्री बनाने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक ही कहते हैं। डंप ट्रक के उपयोग मलबा, रेत या फिर मिट्टी उठाने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है ट्रैक्टर। ट्रैक्टर के उपयोग खेत जोतने, ट्रॉली खींचने या फिर निर्माण कार्य में सामान लेने जाने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है बैकहोय। इसको हिंदी में बैकहोय ही कहा जाता है। बैकहोय को खुदाई और मलबा उठाने के लिए यूज किया जाता है। इसके पीछे की तरफ अलग सा यंत्र लगाया जाता है, इसलिए इसका नाम बैकहोय पड़ा है। नेक्स्ट है व्हील लैडर। व्हील लैडर को हिंदी में पहियाधारी लैडर कहा जाता है। व्हील लैडर ड्रिल मशीन से निकलने वाली रेत या मलबा को एक जगह से उठाकर दूसरी जगह पे ढोने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है रोड रोलर। हिंदी में इसको रोड रोलर ही कहा जाता है। रोड रोलर को सड़क समतल करने और उसको मजबूत बनाने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है रोड ग्रेडर। हिंदी में इसको रोड ग्रेडर ही कहा जाता है। रोड ग्रेडर को सड़क की जो साइड होता है उसको समतल करना और सड़क बनाने में भी ये काफी मदद करता है। नेक्स्ट है कंस्ट्रक्शन क्रेन। कंस्ट्रक्शन क्रेन को निर्माण क्रेन भी कहा जाता है। ये काफी लंबे होते हैं। जब बिल्डिंग बनाया जाता है इसके साइड में ये लगा रहता है और ये भारी सामान को बहुत ऊपर तक लेने में मदद करता है, स्पेशली जब बिल्डिंग बनाते हैं। नेक्स्ट है सीजर लिफ्ट। सीजर लिफ्ट को हिंदी में कैंची लिफ्ट भी कहा जाता है। कैंची लिफ्ट का उपयोग ऊंचाई पर काम करने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है बकेट ट्रक। हिंदी में इसको बकेट ट्रक ही कहा जाता है। बकेट ट्रक ऊंचाई पर इंसानों को पहुंचाने के लिए यूज किया जाता है। बेसिकली ये स्ट्रीट लाइट जैसे चीजों पे ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है फोर्कलिफ्ट ट्रक। इसको हिंदी में फोर्कलिफ्ट ट्रक ही कहा जाता है। फोर्कलिफ्ट ट्रक गोदाम में यूज किया जाता है। भारी वस्तुओं को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना या फिर रखने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है ड्रिल ट्रक। हिंदी में इसको ड्रिल ट्रक ही कहते हैं। ड्रिल ट्रक जमीन में छेद करके पाइप बिछाने के लिए काम में आता है। ये काफी पावरफुल भी होता है। नेक्स्ट है एस्फाल्ट पेवर। इसको डाबर बिछाने वाली मशीन कहते हैं। ये बेसिकली सड़क पे डाबर बिछाना और उसको समतल करने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है कंक्रीट पंप ट्रक। हिंदी में इसको कंक्रीट पंप ट्रक ही कहा जाता है। कंक्रीट पंप ट्रक कंक्रीट को ऊंचाई तक या फिर दूरी जगह तक पहुंचाने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है कंपैक्टर। कंपैक्टर को हिंदी में संपीडक कहा जाता है। संपीडक मशीन जमीन में कंक्रीट या फिर दूसरे सामानों को दबाकर उसको मजबूत करने में मदद करता है। नेक्स्ट है फ्यूल ट्रक। फ्यूल ट्रक को हिंदी में ईंधन ट्रक कहा जाता है। ईंधन ट्रक जहां पे निर्माण कार्य होता है या फिर दूसरी जगहों पे डीजल या पेट्रोल पहुंचाने के काम करता है। नेक्स्ट है माइनिंग ट्रक। माइनिंग ट्रक को खनन ट्रक भी कहा जाता है। खनन ट्रक खादान पर पत्थर, मिट्टी या फिर अन्य खनिज सामग्री होता है उसको निकाल के लेके आने में मदद करता है। नेक्स्ट है रॉक ब्रेकर। रॉक ब्रेकर को हिंदी में रॉक ब्रेकर कहते हैं। रॉक ब्रेकर को छत तोड़ने में उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है कोल्ड प्लानर। हिंदी में इसको कोल्ड प्लानर ही कहते हैं। कोल्ड प्लानर पुरानी सड़क के डांबर उठाने के लिए उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है बूम लिफ्ट। हिंदी में इसको बूम लिफ्ट ही कहा जाता है। बूम लिफ्ट ऊंचाई पर पहुंचाने वाली मशीन है जो मरम्मत और पेंटिंग जैसे काम के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है वाटर स्प्रिंकलर ट्रक। हिंदी में इसको पानी छिड़काने वाली ट्रक कहते हैं। ये ट्रक धूल, मिट्टी और सड़क को साफ करने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है डिमोलिशन क्रेन। इसको हिंदी में विनाशक क्रेन कहा जाता है। इसका उपयोग पुरानी इमारतें या फिर बड़ी बिल्डिंग्स को तोड़ने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है लॉबे ट्रेलर।
हिंदी में इसको लॉबे ट्रेलर कहा जाता है। लॉबे ट्रेलर में भारी मशीन्स को एक जगह से दूसरी जगह पे लेने में यूज किया जाता है। ये ट्रक की जो बॉडी होता है काफी नीचे की तरफ होता है, इसलिए इसका नाम लॉबे ट्रेलर कहा गया है। नेक्स्ट है बकेट व्हील एक्सकावेटर। इसको बाल्टी पहिया खुदाई यंत्र कहा जाता है। ये एक बहुत बड़ी मशीन है जो खदानों में बड़ी खुदाई के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है पैलेट जैक। हिंदी में इसको पैलेट जैक ही कहा जाता है। पैलेट जैक ज्यादातर गोदामों में छोटी छोटी स्तर में सामानों को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाने के लिए यूज किया जाता है। तो बच्चों, ये था वीडियो कंस्ट्रक्शन व्हीकल के बारे में जो हमने आपको बताया। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।